आज आपको चिकन कौरमे के बारे में बताऊंगी कि चिकन कौरमे को हम कैसे बनाते हैं। इसमें मैंने ये 1 kg चिकन लिया है जिसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। और ये मेरे पास प्याज हैं जिनको मैंने ब्राउन किया हुआ है घी में। ये मेरे पास लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये टमाटर का पेस्ट है और ये मैंने गार्निश के लिए लीमू 2 काटे हैं। और ये मेरे पास खुला मसाला है जिसको खड़ा मसाला कहते हैं, दालचीनी है और काली मिर्च है। ये मैंने गार्निश के लिए इसमें मैंने अदरक को काटा हुआ है। और ये मेरे पास धनिया है जिसको मैंने गार्निश के लिए रखा है। और ये सुरख मिर्च है जो पिसी बाज़ार से मिलती है, वो नहीं है, ये मैंने खुली मिर्च लेके, इसको धड़ा मिर्च कहते हैं, ये मैंने बनाई है। ये मेरे पास आधा कप दही का है जिसको मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है। ये नमक है, ये सफ़ेद ज़ीरा और ये धनिया है। अब हम सबसे पहले मैं ये करूँगी कि मैंने ये जो घी लिया था जिसमें मैंने प्याज को सुरख किया हुआ था वही अब मैंने आंच को नीचे से चला दिया है। अब मेरे पास ये वही घी है जिसमें मैंने प्याज को ब्राउन किया हुआ था। ठीक है, अब हम इसको गर्म कर लेंगे। और ये जो मेरे पास खुला मसाला था, दालचीनी और काली मिर्च थी, अब इसको इसके घी में ऐड कर देंगे। अब इसको आपने थोड़ा सा घी गर्म करने के बाद इसको गर्म कर लेना है। अब इसके बाद हम ये अपने चिकन को डालेंगे। ये बहुत ही सिंपल कौरमा है और बहुत ही टेस्टी कौरमा बनता है। आप ज़रूर बनाएं, इसको ज़रूर ट्राई करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। अब आपने प्याज इसमें गोश्त को डालने के बाद आपने इसको हिलाने के बाद आपने इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट आपने इसमें शामिल कर देना है। अब हम इसको हिलाएंगे। ये बहुत ही सिंपल कौरमा है जो हम घरों में आम बना सकते हैं। इसमें मैंने कोई बाज़ार का जैसे वो बने बनाए मसाले मिलते हैं नेशनल के और शान के, मैंने कोई भी इसमें ऐसी चीज़ कोई नहीं ऐड की जिससे सालन का टेस्ट भी नहीं अच्छा आता और वैसे भी वो बाज़ार की चीज़ें होती हैं। और ये हम अपने घर के मसाले ही, नमक मिर्च, ये जो दालचीनी है, हम अपने ये मसाले इसमें ऐड करके मैं आपको कौरमा बनाना सिखाऊंगी। और बहुत ही ये टेस्टी कौरमा बन गया और वैसे भी बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। आपने देखना है कि जब लहसुन और अदरक का पेस्ट जो है हल्का सा ब्राउन होना शुरू हो जाएगा, ये देखिए चिकन का कलर भी थोड़ा सा वाइट होना शुरू कर दिया है, तो आपने इसमें जो मैंने टमाटर का 2 मैंने टमाटर लिए थे उनका मैंने पेस्ट तैयार किया हुआ है। ठीक है, आपने इसको अच्छी तरह से टमाटर को ग्राइंड कर लेना है, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब चम्मच को मुसलसल हिलाती जाएं ताकि नीचे ना लगे। इसको हम 2 मिनट के लिए ऐसे ही पकाएंगे। ये जो मैंने दही फेंट के रखा हुआ था, 1 कप मेरे पास दही था, इसको मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया था। इसको ज़रूर फेंट के डालें, अगर आप दही को वैसे डाल देंगे तो उसकी वैसी ही फुटकी सी बन जाएगी और वो अच्छा नहीं लगेगा। अब हम इसको चम्मच को हिला देंगे। ये दही का और जो टमाटर का पेस्ट है इसके अंदर हमारा अब चिकन तैयार होगा। अब आपने इसको पहले ऐसे ही नहीं छोड़ देना, इसमें अपने तमाम मसाले पूरे करने हैं। उसके बाद आपने इसको ऊपर ढक्कन दे के इसको 5 मिनट के लिए पकने के लिए रख देना है ताकि जो हमारे मसाले का टेस्ट है वो चिकन के अंदर तक चला जाएगा। मैं इसमें नमक शामिल करूँगी। मैंने 1 चम्मच नमक लिया है। आप अपनी मर्ज़ी से इसको बाद में चेक करने के बाद ज़्यादा भी कर सकते हैं जितना आप खाना चाहें। इसके बाद ये मेरे पास मिर्च है जिसको दड़ा मिर्च कहते हैं, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मैंने 1 चम्मच डाली है। ये सफ़ेद ज़ीरा और ये धनिया दोनों पिसे हुए हैं, मैंने इनको 1-1 चम्मच लिया था, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब चम्मच को हिलाएं। ये देखिए इसकी बहुत ही प्यारी लुक आ रही है और ये कौरमा भी बहुत ही टेस्टी बनता है। वैसे भी सिंपल का सिंपल है, जैसे हम आम लोग पाकिस्तानी लोग घरों में सिंपल खाने ज़्यादा पसंद करते हैं, उस लिहाज से ये बहुत अच्छा कौरमा तैयार होगा। आप ज़रूर बनाइएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब ये देखें आपने इसने दही ने और टमाटर के पेस्ट ने इसमें हल्का सा पानी छोड़ दिया है। अब हम इसको 5 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। 5 मिनट पकाने के बाद आप देखें इसने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब जब इसके ऊपर हल्का हल्का घी आना शुरू हो जाएगा, ये जो प्याज मैंने इसको ब्राउन किया हुआ था घी के अंदर, आप इसको अच्छी तरह से हाथ के साथ ना चॉप कर लें, छोटे छोटे इसको कर लें। अब हम इसमें ये ऐड कर देंगे। जब इसके अंदर थोड़ा सा पानी रह जाए तो इसको ज़रूर ऐड कर दें ताकि ये जो पानी और ये सारा मसाला हमारा यकजान हो जाए। अब हम इसको इतनी देर तक पकाएंगे जब तक ये अपना घी नहीं छोड़ देता। अब
अब ये देखें इसका पानी बिल्कुल ही इसका पानी खुश्क हो गया और इसका मसाला भी ग्रेवी सा हो गया है। आपने भी इसका पानी अच्छी तरह से खुश्क करके इसके ऊपर जब अच्छी तरह से घी आ जाएगा तो आपने इसके लिए हमने इसमें ये मैंने नींबू काटा हुआ था मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अभी हमारा ये देखें ये चिकन कौरमा हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है और बहुत ही टेस्टी ये बना है। आप ज़रूर बनाएं, इसको ज़रूर बनाने की कोशिश करें। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी बाद की वीडियोस आप तक पहुंच सकें।